الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الحنين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اسٹیج پر جلوہ فروز حضرت مولانا ڈاکٹر احسن بن محمد الحمومی صاحب قبلہ مولانا ڈاکٹر عبدالعلیم صاحب مولانا حافظ قمر زین العابدین اسلم صاحب مولانا حافظ عارف الدین مجتبیٰ صاحب حاضرین محترم قابل قدر میری ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہر سال کی طرح اس سال بھی 12 روزہ جو محافل ہوتے ہیں اس کی ابتدائی نشست میں حضرت قبلہ کے حکم سے آپ کی خدمت میں ٹھہرا ہوں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک کی محافل حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے نسبت کو مضبوط کرنے میں معاون ہوتی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے مضبوط نسبت ہی انسان کو دونوں جہاں میں کامیابی عطا کرتی ہے کسی شاعر نے کہا نماز اچھی ہے زکوٰۃ اچھی ہے روزہ اچھا ہے حج اچھا نماز اچھی ہے زکوٰۃ اچھی ہے روزہ اچھا ہے حج اچھا مگر باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ یثرب کی حرمت پر نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ یثرب کی حرمت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا عزیزان گرامی حضور پاک سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کی محبت ہی وہ ایمان کی بیج ہے جو ابتدا میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے قلوب میں بویا گیا تھا وہ ایسی بیج ہے جو ابتدا میں تمام وہ لوگ جو دین کے لیے اسلام کے لیے شریعت کے لیے ایک آئیڈیل بنے نمونہ بنے مشعل راہ بنے ان سب کی ایمان کی بنیاد ان سب کی زندگی کو آپ دیکھیں گے تو ان کے دلوں میں ان کی زندگیوں میں عشق رسول بھرا ہوا تھا اور آج بھی جس پرآشوب دور میں ہم گزر رہے ہیں اور تیزی سے جو حالات بدل رہے ہیں تیزی کے ساتھ ہر گھر میں ہر خاندان میں
हर महल्ले में, हर मुल्क में नौजवानों की दीन से दूरी के जो नतायज सामने आ रहे हैं और आने वाली नस्लों को दीन से वाबस्ता रखने के लिए अगर हकीकी चीज और असल चीज अगर कोई है तो वो इश्क रसूल और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्तगी है। यकीनन ये महाफिल के इनेकाद का मकसद भी यही है कि इंसान हुजूर से वाबस्ता हो जाए, आका की मोहब्बत उसके दिल में आ जाए। अदीदाने गिरामी, हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की मोहब्बत, मोहब्बत क्या है, मोहब्बत कहते किसको है? मैं आपको एक हदीस पाक अर्ज करते हुए आगे बढ़ना चाहता हूं। हजरत अनस बिन अनस रजी अल्लाह अन से रिवायत है, قال अनस रजी अल्लाह अन فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم انت مع من احببت। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं, कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की कोई बात, कोई चीज इससे ज्यादा हमको खुशी नहीं दी। आका के बेशुमार अहादीस है, बेशुमार बातें हैं, आपके फरामीन है, तो फरमाया कोई फरमान आका का इससे ज्यादा हमको खुशी नहीं दिया कि फरमाया कि तुम उसके साथ रहोगे जिससे तुम मोहब्बत करते हो, तुम उसके साथ रहोगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम, आपके सहाबा सुबह शाम हर लम्हा हर वक्त एक ही फिक्र में रहते थे कि आका की सोहबत में कैसे रहे, आपकी संगत में कैसे रहे, आपका दीदार कैसा होता रहे, आपके साथ कैसा रहे। तो ये फिक्र हमेशा उनको मिलती थी, तो वो फिक्र जो उनके दिलों में थी, वो कैफियत जो उनके दिलों में थी, वो आका पे जाने सारी का जो उनके साथ मामला था, तो वो रब भी देखता था, आका भी देखते थे। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कैफियत और वो बेचैनियां देखते थे, तो आका की रिसालत से ये निकला कि तुम जितने बेचैन हो बावजूद मेरे सामने रहने के, मुझे देखने के, हर लम्हा तुम्हारी कैफियत मुझे ये बताती है कि तुम्हारे दिलों को इत्मीनान नहीं है, तुम इस दुनिया में तो मेरे साथ हो, आखिरत में मेरे साथ रहने की फिक्र तुम्हें सताती है, मेरे साथ जुदाई का तसव्वुर तुम्हारे कलेजे मुंह को आ जाते हैं, तुम परेशान हो जाते हो। तो जब वो कैफियत आका ने देखा तो सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने गुलामों को देखते ही फरमाया तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, अंत मामन अहबबता, तुम मुझसे मोहब्बत कर लो तुम मेरे साथ ही रहोगे, तुम जिसके साथ मोहब्बत करोगे तुम्हारा हशर नजर उसके साथ होगा, कयामत में उन्हीं के साथ उसको उठाया जाएगा। अजीजा ने गिरामी, आज दरअसल यह है कि आका से मोहब्बत का तसव्वुर, आका से निस्बत का तसव्वुर, हुजूर से वाबस्तगी का तसव्वुर, कुछ ऐसे हालात बनाए गए, कुछ ऐसे कैफियत बनाए गए, कुछ माहौल ऐसा बनाया गया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मोहब्बत जो उस दौर के लोगों में, उस दौर के बुजुर्गों में, उस दौर की ज़ईफ़ ख़वातीन में, उस दौर की बड़ी बड़ी औरतों में हुआ करती थी, उनके घर में एक नातिया महफिल होता या आका के बुर्दे शरीफ की महफिल होती तो अपने हाथ से वो लीपे जाने वाले मकानात को मट्टी से लीपा जाता, पूरा घर धुलता, उनका तसव्वुर ये होता कि इस घर में आज रसूल खुदा का जो है जिक्र होने वाला है, आसमान से फरिश्ते आने वाले हैं, मेरे घर में आका का तसव्वुर और जिक्र हो, और ये घर को किस तरह मुअत्तर किया जाए, किस तरह इस माहौल को बनाया जाए। तो वो कैफियत उनके बेटे भी देखते थे, उनकी बेटियां भी देखती थी, उनके पोतरे भी देखते थे, उनके पोतरियां भी देखते थे, तो वो कैफियत देख के उनके दिल सवाल करते थे आज किसकी आमद है, आज क्या होने वाला है, घर को क्यों सजाया जा रहा है। तो वो अमल उनसे कहता था घर सजाया जाने की वजह रसूलुल्लाह का तस्किरा होने वाला है, कायनात की अजीम जात बादस खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर वाली जात का तस्किरा हो रहा है, इनके तस्किरे के लिए घर को सजाना होगा, घर को धोना होगा, घर को लीपना होगा। हमारे पास दुनिया के अंदर सबसे बड़ी जो चीज है जो हम अपने मोहब्बत वालों के लिए सजाते हैं
उससे ज्यादा सजाना होगा। कुरान भी कहता है कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिहि फबिज़ालिका फलियफ़रहु। ऐ हबीब तुम फरमा दो तुम्हारे पास जो अल्लाह की रहमत है उसके लिए तुम खुशी का इजहार करो। फरमाया अज़ीज़ान गिरामी आहिस्ता आहिस्ता इसको कुछ अलग अलग अंदाज में लोग नए नए नाम देकर वो अजमतें वो जो है तौकीर वो कैफियात वो महाफिल के सजाने को घरों से कम कर दिया गया, हमारे दिलों से निकाल दिया गया। आप देखिए हमारी आंखों ने देखा है कोई बेटा अपने बाप की बे इंतहा अजमत करता है, उसके उठने से पहले उठ जाता है, वो कभी सिर्फ निगाह से गिलास को देखे तो पानी पेश कर देता है, वो चलना चाहे तो उसके सामने जूता रख देता है, वो बैठना चाहे तो कुर्सी रख देता है, तो उसके बेटे को बोलने की जरूरत नहीं पड़ती कि तेरे बाप की खिदमत कर। वो देखा है कि उसने उसके बाप के सामने जूता रखा तो बेटा खुद बहुत जूता रखता नजर आता है, देखता है कि बाप के लिए कुर्सी दिया था तो बेटा देखा कि इसने उसके बाप को कुर्सी दिया तो मुझे कुर्सी देना है। ये बोलने की जरूरत नहीं पड़ती, ये डराने की जरूरत नहीं पड़ती, ये सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि उसने अपनी आंख से देखा है कि ये अपने बाप की इज्जत कैसे किया तो यह खुद बहुत इज्जत करता है। अज़ीज़ान किरामी सहाबा किराम बता दिए थे रसूल पाक की इज्जत कैसे करते थे, तो सहाबा को देख के ताबईन ने सीखा, ताबईन को देख के तबे ताबईन ने सीखा, उनको देख के औलिया ने सीखा, उनको देखकर आइम्मा ने सीखा, उनको देखकर आज तक हमारे असलाफ करते थे। लेकिन पता नहीं कि आज एक अलग मंजर आ गया है, सहाबा की अजमत को भूल गए, ताबईन की कैफियात को भूल गए, अपने बुजुर्गों के तरीकों को भूल गया, अपने असलाफ के तरीकों को भूल गया। और उसकी वजह से हुआ ये कि आज हमारी नस्लों के दिलों से हुजूर की मोहब्बत निकल गई, वाबस्तगी निकल गई। जब मोहब्बत निकल गई तो हुजूर के आमाल कहां, जब मोहब्बत निकल गई तो जिंदगी में सुन्नतें कहां, जब मोहब्बत निकल गई हुजूर से वाबस्तगी कहां, जब मोहब्बत निकल गई तो हुजूर से रिश्ता कहां, जब मोहब्बत निकल गई तो शरीयत पे अमल हो या ना हो, मुसलमान रहूं या ना रहूं, जाहिरी एतबार से मैं मुसलमान घराने में पैदा हो गई तो कोई परवाह की बात नहीं, मुझसे शरीयत छूटे तो कोई परवाह की बात नहीं, क्योंकि शरीयत का ताल्लुक रसूल पाक की जात से है, ईमान का ताल्लुक रसूल पाक की जात से है। मरकज से तुमने तोड़ दिया तो बच्ची ईमान से धो हाथ धो बैठी, शरीयत से हाथ धो बैठी। बेटा मुसलमान होकर कुफरिया अमाल करने को तैयार है, क्योंकि हमने मरकज से तोड़ दिया, हुजूर की जात से जुदा कर दिया। तो बहरहाल अज़ीज़ान गिरामी आज जरूरत इस बात की है। अल्लामा इकबाल ने बड़े खास अंदाज में फरमाया, वो फाखाकश के मौत से डरता नहीं जरा, सहाबा के बारे में फरमाया वो फाखाकश मौत से डरता नहीं जरा। उनके मामले क्या थे, फाखाकशी में है, भूख लग रही है, खा नहीं रहे हैं, मौजूद नहीं है। अज़ीज़ान गिरामी यहां एक बात वाज़ह कर दूं, सहाबा के पास खाने के लिए न था तो ये उनकी मजबूरियां नहीं थी, ये इख्तियारी थी। कयामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए हुजूर और सहाबा आइडियल बनने वाले थे, रोल मॉडल बनने वाले थे। तो रोल मॉडल है उनके पास पेट भर खाने को भी हो और फिर वो दीन का काम करे, तो हम जैसे कमजोर ईमान वाले बोलेंगे कि उनके पास तो नेमतें थे, हमको मेहनत करना है तो हम कैसे दीन पे अमल करें। तो परवरदिगार ने रसूल पाक के बतन मुबारक पे भी दो दो पत्थर बनवा दिया, सहाबा के पे बतनों पे भी पत्थर बनवा दिया, और कयामत तक आने वाले मुसलमानों से बता दिया, देखो पेट में खाना न होना कोई परेशानी वाली बात नहीं है, दिल में ईमान होना चाहिए, ताल्लुक खुदा और ताल्लुक मुस्तफा होना चाहिए, यही जिंदगी का मकसद है और यही कामयाबी है। फरमाया अज़ीज़ान गिरामी, तो फरमाया वो फाकाकश के मौत से डरते नहीं जरा, रूह मोहम्मद को इनके बदन से निकाल दो। जो कैफियत आज है, अल्लामा इकबाल को परवरदिगार ने वो मकाम अता किया था, वो इश्क रसूल उनके पास था, कुरान से वो ताल्लुक था, उन्होंने ये कैफियत को बता दिया कि वो फाकाकश के मौत से डरता नहीं जरा, रूह मोहम्मद को इसके बदन से निकाल दो। फिक्र अरब को देकर फरंगी तखयलात, फिक्र अरब को, अरब की फिक्र क्या थी, अरब कौन थे, आका के गुलाम थे। फिक्र अरब ये थी कि जो आका के तरीके हैं कायनात में
تو وہ طریقے رائج ہو جائے. آقا کی سنتوں سے ہر ایمان والا اپنے آپ کو مشرف کر لے, منور کر لے, اپنی زندگی میں لا لے. تو فرمایا فکر عرب کو دے کر فرنگی تخیلات, اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو, اسلام کو حجاز یمن سے نکال دو. یہ ان کے معاملات تھے, یہ ان کی غیروں کی فکریں تھیں, یہ غیروں کے کردار تھے. اس کو اپنوں نے بھی قبول کیا, ہمارے لوگوں نے بھی قبول کیا. جو اپنے دل کے اندر, اپنی سوچ و فکروں کے اندر ان چیزوں کو داخل کر کے بار بار یہ بولا گیا, صرف محبت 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 بولنے سے کام نہیں ہوتا, عمل والی بات کرو, اس کی بات کرو, اس کی بات کرو. ارے جس کی محبت نہ ہو اس کے عمل پہ عمل کون کرے گا؟ جس سے نسبت نہیں اس کو اپنا امام کون مانے گا؟ جس سے وابستگی نہیں اسے اپنا قائد کون مانے گا؟ جس کے دل میں تعلق نہیں اس کو اپنا رہبر و رہنما کون مانے گا؟ جو بیٹا باپ سے محبت نہیں رکھتا وہ باپ کو ایک گلاس پانی پلانا نہیں چاہتا اگرچہ کہ اس کا خون ہے. جو ماں سے محبت نہیں کرتا تو ماں کی ناراضگی کا خیال نہیں رکھتا, کیوں کہ اس کو خون تو ہے لیکن محبت نہیں ہے. اگر یہی رسول پاک سے محبت ہو جائے اور رسول سے وابستگی ہو جائے, دل میں محبت پیدا ہو جائے, تو کوئی بیٹا ماں کا نافرمان نہ ہو. اس وقت جب نافرمانی کرتا رہے گا اس کو خیال ہوگا کہ میرے آقا جس سے میں محبت کرتا ہوں ان کا فرمان ہے, الجنت تحت اقدام الامہات, جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. میرے آقا فرمائے ہیں اگر میں ماں کی نافرمانی کروں تو جنت مجھے نہیں ملے گی اور جنت کا داخلہ میرے لیے بند کر دیا جائے گا. عزیزان گرامی, آج بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں. ہم میں یہاں جتنے بیٹھے ہیں, ہم سے جتنوں کا تعلق ہے, شہر میں جہاں جہاں ہم جاتے ہیں, اگر ہمارا یہ ہماری یہ خواہش ہے, ہماری یہ جو ہے آرزو ہے, ہماری یہ تمنا ہے کہ میرا بیٹا, میرے بیٹے کا بیٹا, میری بیٹی, میری بیٹی کی بیٹی, اس کے بعد والی نسل حضور سے تعلق اور ایمان والی رہنا ہے اور مسلمان رہنا ہے, یہ آرزو ہے, تو آج ہی حضور سے وابستگی پیدا کر لے, حضور سے محبت پیدا کر لے. ارے یہ تصور بتا دے جب کبھی ہمارے آنکھ زبان سے آقا کا تذکرہ نکلے, زبان سے آنکھوں سے آنسو روا ہو جائے, حضور کا تذکرہ ہو تو ہمارے آنکھوں میں پانی آ جائے. جب یہ کیفیت ہماری اولاد دیکھے گی ان کے دل بول اٹھیں گے, ارے یہ وہ ذات ہے جس سے میری ماں بھی محبت کرتی ہے, باپ بھی محبت کرتا ہے, میرا دادا بھی محبت کرتا ہے, مجھے بھی کرنا چاہیے اور میری نسلوں کو بھی کروانا چاہیے. عزیزان گرامی, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. ورنہ یاد رکھ لیے, بہت تیزی کے ساتھ, بہت تیزی کے ساتھ, بہت تیزی کے ساتھ ایمان ہماری نسلوں سے جانے والا ہے. آج ہمارے اندر ہی تھوڑی دیر کے لیے بہت انصاف کے ساتھ اپنے آپ کو ٹٹول کے دیکھیے, اپنے دلوں کو کھنگال کے دیکھیے. ہمارے بڑے جو ہم سے اوپر والے تھے, ایمان کے اعتبار سے 90% ایمان ان کے اندر, محبت ان کے اندر 100% ایمان ان کے اندر, محبت خدا محبت رسول ان کے اندر. پلٹ کے ہم اگر اپنا انالائز کریں گے تو ہمارے پاس 40% بھی نہیں ہے, 30% بھی نہیں ہے. 100% والوں کو دیکھ کے ہمارے پاس 30% ہے, تو ہم 30% والوں کو دیکھنے کے بعد ہماری نسلوں میں کتنا پرسنٹ رہے گا؟ ہم کیا تصور کریں گے, کیا سوچ سکیں گے؟ عزیزان گرامی, ربیع المنور کا مہینہ, رسول کی آمد کا مہینہ, آقا کے یہ محافل ہم کو اس بات کی طرف بلا رہے ہیں, لوگوں کھڑے ہو جاؤ, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دو, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دو, دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دو. قوت عشق وہی عظیم طاقت ہے جو آج دنیا کی ہر پستی کو, ہر زوال کو, آج کا ہر مسلمان جانتا ہے, ہر ایک اپنی زبان سے یہ کہہ رہا ہے مسلمان پستی میں ہے, مسلمان گر رہا ہے, مسلمان زوال پذیر ہے, نسل دین سے بھٹک رہی ہے. صرف گفتگو کرنے والے کامیاب نہیں ہوتے, صرف گفتگو سے کام نہیں ہوتا جب تک عملی میدان میں نہ ہو. ہزاروں لوگ یہاں بیٹھے ہیں جو اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, بیٹے کو ڈاکٹر بنانے کے لیے آپ گھر میں بٹھا کے رکھیے, کالج میں مت ڈالیے, گھر میں بٹھائیے, ایم بی بی ایس میں داخلہ مت دلائیے, گھر میں بٹھائیے, ٹیوشن مت کرائیے, تو کیا آپ کا بیٹا ڈاکٹر بنے گا؟
हरगिज नहीं बनेगा। तो जब दुनियावी एक डिग्री हासिल नहीं हो सकती, तो जब तक के मेहनत ना करे तो इश्क़े रसूल कैसे मिलेगा, मोहब्बत रसूल कैसे मिलेगा, खुदा की जात से ताल्लुक कैसा मिलेगा, आका की जात की मारिफत कैसी मिलेगी। अज़ीज़ाने गिरामी, आज हम आज़्म कर ले, इरादा कर ले, अपने दिल के अंदर ये कैफियत को ला ले और सोच ले, पैदा कर ले, जब तक हम अगर ये ना सोचेंगे कि हमारे बेटे हुजूर की मोहब्बत से वाबस्ता हो जाए, हमारी बेटियां हुजूर की मोहब्बत से वाबस्ता हो जाए। और अज़ीज़ाने गिरामी, यही जब तक ये कैफियत माओं में, बेटियों में, अज़ीज़ाने गिरामी, बात को ख़त्म करते वक्त मैं हर वक्त ये बात कहता हूँ, फिर आज कहना चाहता हूँ, जो दुनिया के अंदर देखिए आगे नस्लों में दीन लाना है, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमाया तुम की हुल मरअतु लि अरबाइन, इम्मा लि मालिहा व इम्मा लि जमालिहा व इम्मा लि हसबिहा फज़फर लिज़ातिद्दीन। फरमाया देखो, जब तुम कभी किसी लड़की से, किसी औरत से निकाह करना चाहते हो, या तुम अपनी औलादों के रिश्ते करना चाहते हो, बेटियों को देखना चाहते हो, तो तुम चार चीजों को देख सकते हो, उसकी जो है खुशनुमाई को देखो, उसके जमाल को देखो, उसके माल को देखो, उसके हसब को देखो। लेकिन ये तीनों चीजें कभी भी खत्म होने वाली है, कोई पायदार नहीं है। लेकिन फज़फर लिज़ातिद्दीन, बेहतर ये है कि उसके अंदर दीनदारी कितनी है ये देखो। दीनदारी किसको बोलते हैं? दीनदारी नमाज, रोजा, ज़कात, हज, ये सबको जरूर बोलते हैं, लेकिन असल दीनदारी ताल्लुक बिर रसूल को बोलते हैं। असल दीनदारी रसूलुल्लाह के ताल्लुक को बोलते हैं, उनके दिल को हुजूर से जोड़ दो, इसको दीनदारी बोलते हैं। तो यहां जितनी ख्वातीन बैठी है, जितने वालिद बैठे हैं, जितने बुजुर्ग बैठे हैं, मैं उनसे मुअद्दबाना इल्तिमास करता हूं, जब हम अपने बेटों के लिए लड़कियां देखने जाओ तो खूबसूरती को मद्देनजर मत रखो, लड़कियां देखने जाओ तो माल ना देखो, हसब ना देखो, कुछ ना देखो, देखना है तो लड़की में, लड़की वालों में दीनदारी कितनी है देखो। अगर ये कैफियत मर्दों में पैदा होगी, नौजवानों में तुमसे गुजारिश करता हूं, अपनी माओं से बोलो कि मुझे लड़की देखना है तो खूबसूरत मिले या ना मिले, माल वाली मिले या ना मिले, वो मेरे आका से कितनी मोहब्बत करती है, ऐसी लड़की देख के शादी करो। जब नौजवानों ये बोलने लग जाओगे तो लड़की वाली माए मजबूर हो जाएगी कि जब तक के बेटी को दीनदार ना बनाए उसकी बेटी की शादी नहीं होगी, क्योंकि मार्केट में शादी करने वाले नौजवान पूरे दीनदार लड़कियों को तलाश करते नजर आएंगे, आका की मोहब्बत करने वालियों को तलाश करते नजर आएंगे। तो आज अज़्म कर ले, जहां बेटी को तैयार कर रहे हो अलग अलग एंगल से, वहीं पर माए कोशिश करे कि मेरी बेटी इश्क़े रसूल से वाबस्ता हो जाए, मोहब्बत रसूल का खजाना उसके दिल में आ जाए, वो जहां जाए, जिस घर में जाए, उस घर को मोहब्बत रसूल का गहवारा बना दे, हुजूर के इश्क का गहवारा बना दे, हुजूर से वाबस्ता करने वाले बन जाए। और नौजवानों अज़्म कर लो, और ये वही रास्ता है कि आने वाली नस्लों की हिफाजत होगी। आने वाली अज़ीज़ाने गिरामी, एक सहाबी का वाकया आता है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की दौरे खिलाफत है, बड़ा गौर से सुन। एक शख्स नौजवान एक लड़की को खूबसूरत देखे, ये अल्लाह ने बनाया सो निज़ाम है और नेचर है, कोई ममानियत नहीं है, नज़र पड़ी, उनके पीछे पीछे उनके घर तक जाने लगे, लड़की के पीछे पीछे। घर के पास पहुंचे तो लड़की महसूस कर रही कि काफ़ी दूर से कोई शख्स मेरा पीछा कर रहा है। गौर से सुनने वाला वाकया, पलट के देखी, पूछी क्या बात है, तुम वहाँ से मेरा पीछा कर रहे हो? बोले मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। अच्छा, तुम मुझसे निकाह, बोलो क्या करोगे मेरे लिए, निकाह करना चाहते हो? तो आमतौर से मोहब्बत में ये बात आती है ना, तुम मेरे को चाहते हो तो मेरे लिए क्या करो? बोले चांद तोड़ के लाऊंगा, सूरज तोड़ के लाऊंगा, सितारे लाऊंगा। उन्होंने भी पूछा तुम मुझसे निकाह करना चाहती हो, चाहते हो तो बोलो मेरे लिए क्या करोगे? उन्होंने भी कहा बोलो क्या करूं, चांद तुम्हारे पास ला दूं? बोले चांद लाने की जरूरत नहीं है, अगर तुम मुझसे निकाह करना चाहते हो तो चले जाओ अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक के दरवाजे पर, आज से लेके 40 दिन तक 5 नमाजें तकबीरा तहरीमा के साथ उमर के पीछे पढ़ लो, 40वें दिन में तुम्हारा इंतजार कर रही हूं ईशा की नमाज के बाद। लड़की कह रही है
ये बोल रही है अगर मुझसे निकाह करना चाहते तो ना माल की जरूरत है, ना दौलत की जरूरत है, ना चांद तोड़ के लाओ, ना सितारा तोड़ के लाओ, उमर के दरबार पे चले जाओ, आज से लेके 40 दिन तक 5 नमाजें उमर फारूक के पीछे पढ़ लो, 40वें दिन ईशा के बाद में तुम्हारा इंतजार कर रही हूं। अजीजा ने गिरामी, वो शख हजरत उमर के पास पहुंच जाते हैं और नमाजें शुरू कर दिया। दिन गुजरते गए, 40 दिन मुकम्मल हो गए, 40वें दिन ईशा की नमाज पढ़ के निकले, लड़की वहां ठहरी हुई है, इंतजार कर रही है। वो नीचे मुंडी डाल के आगे जा रहे हैं, पूछा 40 दिन हो गए, नमाजें मुकम्मल कर लिया, आज वादा था तुम मेरे पास आने वाले थे, मैं ठहरी हुई हूं, तुम सामने से गुजर रहे हो। तो उस लड़के ने जवाब दिया, तुमने भेजा उमर के पास, उनके पास जाने से पहले मेरा दिल तेरी तरफ था, उमर ने दिल को कहीं और लगा दिया, अब इसके तेरा भी ख्याल नहीं और न तेरे हुस्न जमाल का ख्याल है। फरमाया अदीदा ने गिरामी, याद रखिए उमर कौन थे, उनके सर के बाल से दिल के रूह रूह तक आका के तसव्वुरात, उनकी कैफियत में आका की मोहब्बतें। आज अगर नौजवान ये सोच ले वो लड़की से शादी करूंगा जिसका ताल्लुक हुजूर से है, उसके पास हुजूर की अजमत कितनी है, वो सुन्नतों को कितना देखती है, तो मजाल नहीं कोई हमारी नौजवान बहन भटके या कोई गलत राह पे जाए। और मेरी नौजवान बहने ये आजम कर ले कि मेरा सिलेक्शन वैसा होगा, ऐसे आदमी से शादी करूंगी, ऐसे नौजवान से निकाह करूंगी जिसका होलिया आका के होलिये की तरह हो, जिसकी गुफ्तगू आका की गुफ्तगू की तरह हो, सुन्नतें उसके अंदर हो, तो यकीन जानिए वो दिन दूर नहीं है, दुनिया तड़प पे रह जाएगी, दीन हमारे नस्लों से निकालने के लिए उनके तमाम हरबे फेल हो जाएंगे और मोहब्बत रसूल की ताकत उन सबको नाकाम करेगी और हमारे अंदर दीन और हुजूर की मोहब्बत दाखिल हो जाएगी। नस्लें ईमान वाली होंगी, ताल्लुके रसूल वाले होंगी, हुजूर से मोहब्बत वाली हो जाएगी। तो बहरहाल अजीजा ने गिरामी, मेरी मुहतरम माओ बहनों और बुजुर्गों, जितने लोग यहां बैठे हैं, आज अपने आप में अज़्म कर ले, अज़्म की आग से पत्थर भी पिघल जाते हैं, अज़्म की आग से पत्थर भी पिघल जाते हैं, गर न हो अज़्म तो मोम भी है पत्थर की तरह। अगर इरादा नहीं है तो हजार बहाने हैं, नहीं हम बच्चियों की तरबियत नहीं कर सक रहे, बच्चों की तरबियत, क्योंकि आपका इरादा ही नहीं है, आपने कभी सोचा ही नहीं। जरूर ये सोचे मेरा बेटा इंजीनियर बने, बन रहे हैं, आज इंजीनियरिंग की कमी नहीं है हमारे मुसलमानों में, डॉक्टर्स की कमी नहीं है हमारे मुसलमानों में, पढ़े लिखों की कमी नहीं, क्यों हम वो सोच रहे हैं वो हो रहा है, मालो दौलत की कमी नहीं वो सोच रहे वो हो रहा है। और ये तो दीन है, खुदा फरमाता है वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो हमारे रास्ते में आते हैं हम उनके लिए रास्ते खोलते हैं। हदीसे कुदसी है, जो मेरे तरफ चल के आता है मैं दौड़ के उसके तरफ आता हूं, एक कदम आता है तो मैं 10 कदम आता हूं। रब की रहमत तो चाहती है कि मेरा हर बंदा महबूब की तरह हो जाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरह हो जाए, मेरी बंधर बंदी एक फातिमा कनीज फातिमा बन जाए, हुजूर की बेटी की खादिमा बन जाए, ये तो खुदा चाहता है। और हम जब इरादा करेंगे और अल्लाह से मदद मांगेंगे, आप देखिए खुद बहुत रास्ते खुलेंगे। अल्लाह से दुआ है मौला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही व आलिही व सहबी अजमईन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।